गाइस वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग। अज के व्लॉग अपने को रैम आ गई। मैं व्लॉग बहुत लेट बनाना। आई थिंक 7:30-8 बजे रात के मदरबोर्ड पे मैं तुहानू दिखाना कदी रैम इंस्टॉल करके। रैम अपने वालों की मैनू गया अज आया नहीं सवेर का। ये पे इतने सब तो पहले आ खोल लो दो ही आह ते उस तो बाद आया रैम्स मेरे को DDR4 दियाँ 3200 सिंगल स्टिक के दो मैं डबल मंगाइया क्योंकि डबल मैनू सही लगियां सी। दूजी मैं वाला बोल के 8 GB दी दो रैम 8 दियां खुल जाना। ये ब्लॉग बहुत छोटा होना 5-7 मिनट का 5-7 मिनट भी नहीं उधर भी थोड़ा ही होगा। हाँ 200 रैम मेरे को ब्लॉग कहता आ वाली दो रैम्स ये चीज़ां देखनियां। आह वाली देखो इतने मदरबोर्ड पे भी हैगी है। आ देख आ वाली लाइन वाली चाचे दिखाना आ वाली ये चीज देख के आ वाली इधर भी कट उत्ते भी कट सैंपल इधर रख के दोनों साइड तो देख के ते पहला सॉरी आ गल ही ना हाँ जी पर ये पेपर इतने क्या LPG ये भी नहीं है सेम देखने तो बहुत बड़ी लगती पर है नहीं उदा भी छोटी है तो मैं ला के दिखाना इधर आके टिच लगी इन्हें फिर इदा कर दो नहीं लगी हाँ लगी लग गई लॉक हो गया। दूजा देखो कितने है ये रैम इदा लग जाती है कि दूजी भी दौना मैं DDR4 कौन सी दी है कौन सी DDR4 उसमें थल्ले बैगा लागी देखो रैम भी लगी इतना हो गया इजी पीजी फॉक्सन दी 512 SSD है हुण आ तो तुहानू दस्सिया ही उधर राइजन दा कॉन्सेयर दी है आ दे लिखा कॉर्सियर 128 GB दो रैम आए है ते परसों कल नहीं होना समान नहीं हाँ कल ही होना कैबिनेट ते पावर सप्लाई कल होनी है ते उसके बाद फिर इत्थे ला के सारा उहदे विच लावांगे कैबिनेट च। सो अज दे व्लॉग चलना ही ते मैनू रैमां पईयां किन्ने दियां 4 तो 6 दे विच नहीं 7000 दियां दो रैमां पईयां मैनू। सो जे वधिया लगा व्लॉग लाइक कर दिओ। इन्ना कि छोटा जिहा व्लॉग सी मिलदे आं इक होर नवें व्लॉग विच। बाय बाय।